डॉक्टर साहब, इसकी बहुत अजीब खांसी है, ठीक ही नहीं हो रही है। कितनी भी पुरानी खांसी हो, एक इंजेक्शन में फायदा हो जाएगा। काले भगवान की मदद। डॉक्टर साहब, इसकी बहुत अजीब खांसी है, ठीक ही नहीं हो रही है। कितनी भी पुरानी खांसी हो, एक इंजेक्शन में फायदा हो जाएगा। काले भगवान की मदद।